सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। गिफ्ट में किस किस को दूं, मजनुओं की भीड़ में अकेली लैला। चलिए शुरू करते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा पावर हाउस इंजन है। अच्छा, गोदाम तो बहुत बड़ा है आपका। इसे कहते हैं अपनी गांड दिखाना।